पाकिस्तान पूरा पाकिस्तान घूमा हूँ पूरा पाकिस्तान मतलब दुनिया की तीन बड़ी रेंज को घूमा हूँ लेकिन मैं इतनी मैंने कभी इतनी खूबसूरत झील नहीं देखी बदकिस्मती ये है कि क्लाउड्स में माउंटेन सीनरी है और इसकी असल सीनरी ज़्यादा वाजे नहीं हो रही बारिश शुरू हो रही है मुझे आगे बढ़ना होगा टॉप की तरफ

खपलू ब्रेक ब्रोक की इस आखिरी झील से यहाँ तक मैं कैसे पहुँचा हूँ इसे बयान नहीं किया जा सकता दर हकीकत जिसे मैं पास समझ रहा था पीछे वो पास नहीं था और एक्चुअल पास जो कि तकरीबन चांदी कदम के फासले पर रह गया है तकरीबन दो घंटे मुसलसल हौरी वाली ट्रैकिंग करनी पड़ी है और उसके बाद अब अलहमदिल्ला अब मैं टाप के करीब पहुँचने वाला हूँ खुदा का शुक्र है कि कोई चोट चोट नहीं लगी स्नो भी थी रॉक्स भी थी मेन स्नो क्लाइंबिंग भी थी और रॉक क्लाइंबिंग भी थी अल्लाह वाली महमद आए तेरा लाख लाख शुक्र दो से तीन घंटे मुसलसल ट्रैकिंग करने के बाद मैं यहाँ टॉप पर आ पहुँचा तो मुझे ये बकरवालों का घर नज़र आया फ़ौर मैं नीचे उतरा और झील ये स्ट्रीम क्रॉस करके इनके पास आ पहुंचा। अभी कुछ देर यहाँ रुका हूँ इनसे फ्रेश दूध मिला है और अब ताज़ा दम होकर आगे गंदूज झील की तरफ बढ़ूँगा टॉप से कैंप साइड तक और कैंप साइड से यहाँ तक रास्ता सिर्फ और सिर्फ़ अल्लाह के आसरे पे पता नहीं खुदा ने मुझे कैसे पहुँचा दिया मैं बयान नहीं कर सकता ख़ास तौर पर टॉप से नीचे वाला कई घंटे तकरीबन दस से बारह घंटे में मसलसल ट्रैकिंग कर चुका था टॉप तक पहुँचने में टॉप से नीचे आने में जितनी दुशारी मुझे पेश आई थकावट और अजीब सी स्नो और रॉक्स की वजह से उसे बयान नहीं किया जा सकता और फिर कैंप साइड से यहाँ आने में मौस बादलों की लपेट में था हद ज़ीरो थी और बहुत मुश्किल था आगे की तरफ बढ़ना लेकिन यह खुदा का ख़ास करम है कि वो मुझे रास्ता दिखाता रहा है और मुख्तलि जगहों पर मौजूद इंडिकेटर मुझे नज़र आए हैं अभी ये टॉप पर एक इंडिकेटर मौजूद है मैं इस इंडिकेटर के करीबा पहुँचा था तो मुझे ये घर नज़र आया मैंने बड़ी लेकिन मेरे लिए घर पहुँचना ज़्यादा अहम था इसी वजह से मैंने बड़ी मुश्किल से बगैर देखे स्ट्रीम क्रॉस की और यहाँ आ पहुँचा यह बकरियाँ लेकर आगे की तरफ जा रहे हैं दे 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 अच्छा यहाँ से झील तक दो तीन घंटे का आबादी तक आबादी जी, तक यहाँ से झील तक तो कोई आ, दो ढाई घंटे का रास्ता होगा ना सही और नीचे इसी तरह कोई और घर भी हैं लोग हैं घर भी बहुत है ना अच्छा, अच्छा अभी, अभी, अभी लोग, लोग हैं इधर से झील सा नीचे आधा घंटे का रास्ता है सही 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 जजाकला बड़ी मेहरबानी इधर चाय बनाया गया ना चाय बनाया यार हम मैंने लिया है दूध लिया है वो गरम गरम पियो ना बस ये ये बल्टी चाय मीठा चाय बनाया था ना हाँ हाँ

लाहौर किस जगह रहते रहे में तो नहीं। तो वो सामान तो के लिए, लिए। वो क्या है वो... अच्छा तली में बैठ गया ना। हाँ वो सामान लेने के लिए निन पाकिस्तान जो है नदी के साथ साथ मैंने आधे गंदूस की तरफ बढ़ना है नीचे बकर के मुताबिक आगे एक घर और मौजूद होगा इसी तरह यह है कि अभी मैं तकरीबन इंसानों की दुनिया में दाखिल हो चुका एक दिन की ट्रैकिंग कल का दिन और आज के कुछ घंटे आसान नहीं थे इस तरह का एडवेंचर करने से पहले हजार बार सोचना चाहिए बस खुदा के आसरे पर ख़ुदा ने शायद मुझे ज़िंदा रखना था वो मुझे लिया है वरना जब मैं बर्फ़ के अंदर धंस जाता था तो वहाँ से निकलना मुश्किल होता था तूफ़ानी तो बारिश मैंने किस तरह फेस की है ये मुझे ही पता है सलीट फॉल मैंने फ़ेस की है इसी तरह ओवर उबर... लिमिट से ज़्यादा ट्रैकिंग होने की वजह से कदम उठाना मुश्किल था मतलब काफ़ी सारे चैलेंजेस फेस करने पड़े लेकिन अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि जैसे ही मैंने टेंट लगाया मुझे गहरी नींद आ गई और तकरीबन ग्यारह बजे फिर आँख खुली तो मैं फ़्रेश था उसके बाद मैंने चाय वग़ैरह तैयार की मैं कुछ बार कुछ इमज़ ली कैंप के बाहर की और इसी तरह फिर सो गया रात तूफ़ानी बारिश के बाद आसमान बिल्कुल क्लियर था तारों से भरा हुआ था तो ये ख़ूबसूरत मंजर था क्योंकि मैं फ़ोटोग्राफ़र नहीं हूँ और ना ही मेरे पास कोई अच्छा कैमरा है तो इसलिए रात की फ़ोटोग्राफ़ी मैं नहीं करता अपने टेंट में ही मखदूल का जी यहाँ एक इंट्रेंस बनी हुई है जो शायद हदूद का तयन कर रही हो प्रॉपर ट्रैक को तो फॉलो करते हुए अब मैं काफ़ी नीचे आ चुका हूँ अलबत् मंजिल का इलम नहीं कि कितनी दूर है क्योंकि मेरा मैप अपडेट नहीं हो रहा जहाँ तो रास्ता बहुत ही खूबसूरत तरीके से बनाया हुआ है वैसे ओवरऑल तमाम ट्रैक पे बेहतरीन ट्रैक बना हुआ है कुछ कुछ जगहों पे रॉक्स की वजह से थोड़ा सा आगे पीछे होना पड़ता है अलबत् बहुत ही प्रॉपर ट्रैक है एक अजीब चीज़ ये है कि कई घंटे ट्रैक करने के बाद बावजूद मुझे ट्रैक पर कोई बंदा नज़र ना आया सवाए एक बकरवालूँ के ठिकाने पे जहाँ महिला ये शायद खुबानी है जो खाना बनती है। ट्रैक पे खुबानी और सेब के दरख्त इस बात को इंडिकेट कर रहे हैं कि जहाँ लोकल्स की सेटलमेंट करीबी हैं या ये हो सकता है कि लोकल्स के खेत होंगे नॉर्मली सेटलमेंट्स के करीब करीबी फ्रूट के दरख्त मिलते हैं क्योंकि ये लोग खुद काश करते हैं ओ लेक नजर आ गई लेक नजर आ गई अमेजिंग फाइनली मैं गंदूस लेक पहुंच चुका हूं। ये एक बहुत बड़ी झील है और खूबसूरत झील है ट अमेजिंग लेक काफी बड़ी लेक है नेचुरली तौर पर एक ऐसी जगह मिली हुई है जिससे एक बहुत बड़ी लेक की फॉर्मेशन हो सकती है गंदूस लेक क्या ही खूबसूरत झील है यकीन का व्यू टॉप से ज़्यादा दिलकश लगता है अलबत्त मेरा दिल कर रहा है इतने बड़े ट्रैक के बाद बनता तो नहीं है कि नीचे जाया जाए रास्ते को छोड़कर। लेकिन और ख़ास तौर पर जब मोबाइल की चार्जिंग भी दो तीन परसेंट हो ये अल्लाह का शुक्र है कि गंदूस लेक तक कुछ रिकॉर्डिंग हो गई है लेट्स से देखते हैं मूड का क्या है उधर से भी देखा जाए ये है एक सीओ रीज और तवील गंदूस लेक लेक यकीनन इंतहाई ही खूबसूरत लेक है लेकिन लेक तक पहुंचने का मेरा सफ़र इससे भी ज़्यादा हसीन है फुल ऑफ एडवेंचर फुल ऑफ नेचुरल ब्यूटी तो यकीनन लेक की खूबसूरती से ज़्यादा आप इस सफ़र से महसूस हो इस वक्त मैं गंदूस में मौजूद हूँ गंदूस की बहुत ही प्यारी सेटलमेंट है मेरी मुलाकात एक भाई जाफ़िर अली से हुई जो मुझे अपने घर ले गए उन्होंने चाय पिलाई और इस तरह खुबानी भी पेश की अब और इसी तरह वो मुझे रास्ते पर भी ले आए क्योंकि ये सेटलमेंट्स के अंदर जो रास्ता है वो इनतहा ही कम्प्लिकेटेड होता है इस वक्त मैं ऑलमोस्ट ब्रिज के करीब हूँ और वहाँ से मेन रोड के ऊपर आप पहुँचूँगा जहाँ से मुझे कोई आगे सकर्दु की तरफ की ट्रांसपोर्ट को देखना है तोलती मंटोखा या सकरदु किसी एक तरफ ताकि मैं उस तरफ अपना सफ़र जारी कर सकूँ